दोस्तों, एक गार्डन में दो पौधा रहता था। पहला पौधा रोज को हेलो कहता है और दोनों में काफी अच्छी दोस्ती हो जाती है। पहला पौधा कुछ फनी सा हरकत करता है रोज को हंसाने के लिए। इस तरह से कई दिन बीत जाते हैं। एक दिन एक जुगनू उसके पास आता है। ये देखकर दोनों खुश हो जाता है और उसे आसमान में छोड़ देता है तो वहाँ का नजारा काबिले तारीफ देखने में लगता है। एक दिन उस गार्डन का माली मशीन लेकर आता है और पौधों को काटने लगता है, जिसे देख दोनों काफी डर जाते हैं। तभी वो माली पौधा को काट देता है और रोज बच जाती है। रोज अपने दोस्त को खोकर मायूस हो जाती है और उस दिन से वो उदास रहने लगती है। लेकिन एक दिन उसी कटे हुए पौधे में से फिर से एक नई पौधा निकल आता है। ये देखकर रोज बहुत खुश हो जाता है और दोनों खुशी से साथ में रहने लगते हैं। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट में अपने जिगरी दोस्त का नाम जरूर बताना।